अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। आज हम करेंगे A15 की डिस्प्ले कनेक्टर रिपेयर। हमने एक डेड बोर्ड लिया है, उसमें से हम एक कनेक्टर निकालेंगे सेम वैसा ही। अब जो हमें बोर्ड रिपेयर करना है उसका कनेक्टर निकालेंगे। कनेक्टर निकालने के बाद उस जगह को सही से साफ़ कर लेंगे। पेस्ट लगा के आयरन की मदद से उसको सही से साफ़ कर देंगे ताकि एक भी पॉइंट शॉर्ट ना रहे। जब सारे पॉइंट साफ़ हो जाएं तो उस पर पेस्ट लगाकर कनेक्टर रखें और हल्के हीट की मदद से उसको लगाएं। हीट ज़्यादा ना रखें ताकि कनेक्टर जले ना। जब कनेक्टर लग जाए तो उसको आयरन की मदद से रिसोल्ड करें और ध्यान रखें रिसोल्ड करते वक्त कनेक्टर जले ना। अगर कनेक्टर जल जाएगा या शॉर्ट हो जाएगा तो आपकी डिस्प्ले और बोर्ड में दोनों में दिक्कत आ सकती है। उसके बाद थिनर या पेट्रोल से सही से साफ़ कर लें। अब इसके बाद हम चेक करते हैं कि डिस्प्ले आई या नहीं आई। तो देखिए डिस्प्ले आ चुकी है। अब हम इसके टच को भी चेक करेंगे।
तो देखिए टच भी वर्क कर रही है। ऐसी वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब